तो भाइयों राम राम, मेरे सामने खड़ी है रॉयल एनफील्ड सुपर मीटियोर 350। ये पुराना वाला मॉडल है, जो नया वाला है वो काफ़ी डिफरेंट है। तो आप देख सकते हैं वो येलो कलर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो ये ऑन रोड आपको 260 से लेकर 270 के बीच में, मतलब अप्रॉक्स प्राइस से कोई प्राइस चेंज होया करते हैं। ये मान के 2.5 लाख के तो ऊपर पड़ेगी आपको, 260 270 के आसपास आपको ये बाइक पड़ जाएगी ऑन रोड। ये मैं लखनऊ के शोरूम की बात कर रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं स्पीडोमीटर भी मिल जाता है, नेविगेशन का अलग से ऑप्शन अगर आप चाहें तो लगवा इसमें सकते हैं। बाकी ये क्विक रिव्यू था बाइक के बारे में।